हेलो, गुर्ण मॉनिंग अलफ्य स्टुडेंस, आज हम हिंदी व्याकरण की पुस्तक पढ़ेंगे कक्षा 3 की, जिसका नाम है व्याकरण नवीका, चलिए स्टुडेंस पुस्तक खोलते हैं रों पार्टनो, विशेशन, प्रिसंख्या, 37 पर, ठीके स्टुडेंस, विशेशन, यानि विशेशता बताने वाले शब्द, चलिए, रिया के घर के पास एक बड़ा पार्क है, पार्क में कई सारे पेड़ हैं, एक पेड़ पर मीठे आम लगे हैं, दुसरे पेड़ पर एक हरात ह होता बैठा है, बाग में सुन्दर फूल भी लगे हुए हैं, जिन पर रंग बिरंगी, तितलिया मंडरा रही हैं, मोहित तेज गरती से दौड रहा है, कुछ बूढे आदमी टहल रहे हैं, पार्क में दो साइकिले भी खड़ी हैं, बच्चों उपर दिये गए गद्यांश में रंगी शब्द, बड़ा, कई, मीठे, हरे, सुन्दर, रंग बिरंगी, तेज, कुछ, तथा दो, संख्या अत्वा, सरुनाम की विशेशता बता रहे हैं, ये विशेशन शब्द हैं, अता, जो शब्द संख्या अत्वा, अत्वा की जगा आप या भी बोल सकते हैं, जो चलिए, विशेशन की पहचान वाक्य में कैसे अत्वा कितने का प्रशन करके भी की जा सकती है, तो ये इसको उत्तर भी दे सकते हैं, प्रशन का, कैसा बाग था, बड़ा, कैसे आम थे, मीठे, कैसे फूल थे, सुन्दर, कितने बुड़े आदमी थे, कुछ, कितनी साइकले दो, कितने पेड थे, कई सारे, कैसा तोता था, हरा, कैसे तितली थी, रंग विरंगी, मोहित कैसे दोड़ रहा था, तेज, देखी, विशेशन जिन शब्दों के विशेशता बताते हैं, वे विशेशता कहलाते हैं, जैसे बड़ा बाग, में बड़ा विशेशन है, तथा बाग जो है विशेशिये order को इस शब्द की विशेश्ता बता रहे हैं नी आपर बड़ा क्या है विशेशन कि चली कुछ अलग अलग प्रकार की विशेश्ण शब्द इस परकार है रंग्रूप गोरा काला, सावला, लाल, नीला, हरा, सुन्दर गुणब गुण, मीठा, सच्चा, अच्चा, बहादूर, बुरा, ड्रपोक, जूटा, कंदा आका, मोटा, पतला, छोटा, बड़ा, उचा, लंबा माप, तोल, मात्रा, एक किलो, दो लीचर, पांच लीचर, तीसरा, एक चुटकी अवस्था, युवा, बूढ़ा, धनी, निर्धन, कमजोर चलिए स्टुजेंस, अब हम इस पार्ट में हमने क्या क्या पढ़ा जो शब्द, संग्या ये सर्म नाम के विशेष्टा बताते हैं विशेषन कहलाते हैं, विशेषन जिन शब्दों की विशेष्टा बताते हैं बेविशेष्य कहलाते हैं, कुछ विशेषन शब्द हैं, मीठा, काला, छोटा, गंदा, धनी, तीसरा, आदी तो I hope students यह आपको पार्ट चे समझभाया होगा इस वीडियो के माध्यम से आप इस पार्ट को अच्छे से दुबारा समझेंगे वाई students take care, stay safe and stay healthy and video को like, share and comment करना न भूले Thank you